खूब कला, गाजून, मुनक्का, मोरेठी, इन चीज़ों के मिश्रण करने से आप काढ़ा बनाइए और परमानेंट पीजिए सुबह शाम, सुबह दोपहर शाम। जिसको सांस रोग हो, अस्थमा हो, एलर्जी होती हो, हमेशा सदैव जुकाम बुखार खांसी रहता हो और 5 कदम भी ना चल पाता हो आदमी और बुखार से पूरा शरीर डैमेज हो जाए, तो आप इसको मात्र हमारे कहने से 15 दिन करके देखिए। अब 15 ही दिन में आप 100% सही हो जाएंगे और महीना 2 महीना या कभी भी कितना भी पिएंगे तो इससे कोई आपको परेशानी नहीं पड़ेगी। और ये मोरेठी है, मोरेठी को कूट के डाल दीजिए। मान लीजिए इतनी मोरेठी डाली आपने, इतनी मोरेठी डाल दी। बहुत से लोग कहते हैं मात्रा कितनी डाली जाएगी, तो ये मान लीजिए मोरेठी ये हो गई। और खूब कला इतनी डाली जाएगी, खूब कला की मात्रा ये मान लीजिए थोड़ी सी इतनी डाली जाएगी। ये हिस्सा डाला जाएगा खूब कला का। और इसमें मान लीजिए 5 मुनक्का डाल दीजिए, 5 नहीं तो 7 डाल दीजिए, 7 मुनक्के डाल दीजिए इसमें। और इतना गाजून डाल दीजिए, ये इतना गाजून डाल दीजिए। इसकी मात्रा इतनी है जितनी मैं बता रहा हूँ। और आप इसको ये सामग्री को आप 1 लीटर पानी में उबालिए। जितना जितना मैंने बताया है इन चीज़ों को 1 लीटर पानी में उबालिए। और जो आदमी 5 कदम ना चल पाता हो, सांस फूलती हो और खांसी आती रहती हो, घें घें की आवाज़, और इतनी खांसी आती हो जिसकी कोई सीमा नहीं, और खांसी जुकाम बुखार, बलगम निकलता ना हो, शरीर टूटता हो, बुखार रहता हो, सर दर्द होता हो, छाती में दर्द होने लगता हो, चलने में असमर्थ हो, आदमी 5 कदम ना चल पाए, पेशाब करने के लिए भी दूसरों का सहारा लेना पड़े, लेटरिन जाने के लिए भी दूसरों का सहारा लेना पड़े। और इसी को आप करिए। और इसमें अगर हो सके तो आप तुलसी की पत्ती और डाल दीजिए तो और अच्छा रहेगा। लेकिन अच्छी तुलसी का काम ये होता है, एंटी एलर्जी सिस्टम होता है, इसमें तुलसी सूट करती है। और मैं दूसरा वीडियो जो डालूँगा कि इस काढ़े के बाद में दूसरा भी काढ़ा चलाया जाता है, उसकी भी सामग्री मैं आपको दूंगा जब टाइम मिलेगा। और आप ये सोच लीजिए ये आयुर्वेदिक नुस्खा है, 100% गारंटी के नुस्खे हैं। अगर किसी को ये सामग्री ना मिलती हो तो हम आपको ऑनलाइन भी भेज सकते हैं। और जैसे भी हो, पहली बात पंसारी के यहाँ आपको सारी सामग्री हमारी मिल जाएगी। आयुर्वेदिक रसायन, आयुर्वेदिक धूपापदेश कंपनी, आयुर्वेदिक बैद्यनाथ, आयुर्वेदिक डाबर, एक से एक बड़ी कंपनियां हैं भैया। आप उनसे लीजिए, ये पंसारी के यहाँ से सब कुछ ले लीजिए, आपको सब कुछ मिलेगा। और इसकी ये गारंटी है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप शुगर के मरीज हो, कोई मतलब नहीं, आप डायबिटीज, शुगर, श्वास, अस्थमा, टीबी, ये जो मेडिसन है, ये श्वास, अस्थमा, टीबी रोग, क्षय रोग, कोई भी प्रकार की आपको परेशानी हो, श्वास संबंधी, बुखार ना उतरता हो, पूरा इम्यूनिटी पावर ध्वस्त हो जाए कि अब हम मर जाएंगे, हमको कोई नहीं सुधार पाएगा, ऐसे अनेक प्रकार की पूरा शरीर का हर जोड़ दर्द होने लगे, ऐसे हाथ हो जाए, ऐसे ना हुआ करे, ऐसे हो जाए, इतना दर्द हो कि हर डॉक्टर के पास चेकअप टेस्ट कराते कराते आप लोग अगर परास्त हो जाए, सब कुछ खेत खलियान घर मकान सब कुछ अगर आप लोग डॉक्टर को दे चुके हैं, तो आप ये 100-200 500 रुपये का लगभग इतनी सामग्री हमारे पास रखी। ये तो महंगी दवाई है, लेकिन आप इतनी महंगी नहीं है जितनी डॉक्टरों की फीस है एलोपैथिक, इतनी महंगी नहीं है ये दवा। अगर आप लोग हमारी बात मानेंगे तो आपको 100%, 101% हमारी गारंटी है
कि आप लोग बिल्कुल जीवन में कभी ये नहीं कहेंगे कि हमको जुकाम हमेशा बना रहता है। हमको जुकाम छोड़ता ही नहीं है। और काली खांसी, सांस खांसी, अरे दुनिया के आडंबर बताया करते हैं डॉक्टर कि तुमको ब्रोंकाइटिस डिसीज़ हो गया है, तुम्हारे फेफड़े में पानी बन रहा है, तुम्हारे फेफड़े में ये हो रहा है, तुम्हारे फेफड़े में ये हो रहा है, और ऐसा वैसा दुनिया का सिस्टम बता देते हैं कि तुम्हारी प्लेटें गायब हैं, तुमको खून चढ़ाना पड़ेगा। तो आप इन चीज़ों को आजमा करके देखिए, आपको 100% लाभ होगा। और ये हमारी गारंटी है, जो मैं बोल रहा हूँ उसकी मैं गारंटी ले रहा हूँ। आप लोग किसी भी प्रकार से परेशान हो, अस्थमा के रोगी हो, श्वास रोगी हो, काली खांसी हो, कुकुर खांसी हो, खांसी कभी ना छोड़ती हो साथ, चाहे पैदाइशी हो, चाहे 10-20-50 साल पुरानी हो, चाहे पैदा होने के बाद 90 साल पुरानी हो जाए। अगर 100 साल का आदमी है उसकी भी खांसी नहीं सही होती है। तो हम आपको विश्वास देते हैं कि 10-20 आप 20 दिन करेंगे इसका उपाय, हम गारंटी ले रहे हैं कि 20 दिन में आप सही हो जाएंगे। घर नहीं बर्बाद होगा, परिवार नहीं तुम्हारा उजड़ेगा, तुम्हारे खेत नहीं बिचेंगे, तुम्हारा कुछ भी नहीं बिचेगा। जो भी होगा अपने घर ही में आप लोग सब कुछ संभाल लेंगे। आयुर्वेदिक प्राकृतिक चिकित्सा है ये, परमात्मा के दिए हुए वरदान है ये। परमात्मा ने हमें तुम्हें बाद में बनाया, पहले औषधियों का निर्माण कर दिया कि अगर मनुष्य पैदा होगा, बड़ा होगा, बीमारियां होगी तो उसको किस तरीके से जीना है, तो उसको जीने की कला से पहले ही हमारे बुजुर्ग लोगों ने इतनी खोज की और गाइडों के माध्यम से हम तुम्हें नॉलेज दी कि आप लोग अपने घर में रहिए, स्वस्थ रहिए। अब पढ़ाई लिखाई MA BSc वाले कक्षा 2 तक की शिक्षा नहीं दिखा रही हमको। अब आगे भगवान जाने यार, ये फाइल और गो तुम लोगन की बातन से। ठीक है, अगर ना मिले तो हमारा नंबर है 84000540 464। आप लोग हमसे कहना तो हम आपको उपलब्ध करा देंगे। और आप अपने क्षेत्र में ये ज़रूर बताना कि इसको कौन कौन सी औषधि कहते हैं। ये है, इसको हम गाजून बोलते हैं, ये गाजून पड़ा है। इसको हम खूब कला बोलते हैं और इसको मुनक्का बोलते हैं। आपकी भाषा में क्या बोलते हैं? हमारी भाषा तो भैया, हम लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं ही नहीं जो डिग्री हासिल कर लेते। डिग्री वाले तो डिग्री कागजी के प्रवेश पत्र में सब कुछ कर रहे हैं। हम लोग 9-9, 10-10 साल, 20-20 साल इसका एक्सपेरिमेंट किया है। हम लोग नहीं कुछ जानते हैं। अगर किसी से कहो भैया हमारा एक कागज़ बना दीजिए, तो चाहे 2 लाख, 3 लाख, 5 लाख, 50 लाख ऐसी रिश्वतें हैं। मेडिकल साइंस हो या कुछ भी हो, पहले 10-20 साल, हम लोगों की उम्र हो गई 50-50 साल, 30-30 साल हो गए इसको करते करते, देखते देखते, दूसरों से नुस्खे पकड़ते पकड़ते, एक्सपेरिमेंट करते करते। और जब कोई ये कहे कि तुम्हें कुछ नहीं पता है, तो सही बात है, हम लोग तो धूर्त होते हैं। और रही बात डिग्री, तो डिग्री है, डिग्री वाले सब होशियार हैं। और जो वैसे लोग होते हैं कर्म किए हुए, वो धूर्त होते हैं। और जो एकदम से जहाज साइकिल चलाना जानते नहीं, जहाज का उनको लाइसेंस दे दिया जाता है, तो वो तो सारे मरता ही मरत हैं, लेकिन दूसरे के परिवारन का और उजाड़ के जाता है। ये डिग्री का सहारा हो गया है आजकल की डिग्री, परमात्मा ही जाने का हो है। ठीक है भैया, जय माता की।